बर्तन बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट 18 आसूची पुणी एक लघुचाप 18 तारिख में बुड़ सारा ओडिशा प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना आसूची झड़ बात्या एने पाणीपाग विभाग हाई अलर्ट जानिबा संपूर्ण अपडेट ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर सांग साथी मानकु वीडियोटी को शेयर करनियंतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ए चैनल ले नुआ ही वीडियो देखुछंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तबे किछि दिनर विरति परे पुणी भिजिबो सारा ओडिशा पुणी थे पानी घेर रे सारा राज्य ओबटुब हेबाकु जाउछे कारण आसंता 18 तारिख में पुणी एक लघुचाप ओडिशा को आउ एक बड़ बात्या हेबार संभावना रही तेज एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी कर राज्य में लघुचाप जो आसंता 18 तारिख प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग तरफ सूचना दि जाइए तेज पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार उत्तर पूर्व तथा पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर में घूर्णिबलय सक्रिय रही तेणु यह प्रभाव में आसंता 18 तारिख बेलू लघुचाप क्षेत्र सृष्टि नहीं संभावना रही पाणीपाग विभाग सूचना जारी करिछे तेबे आसंता काली मध्य उत्तर बंगोपसागर अंचल में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि संभावना रही एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर ओडिशावासी को सतर्क सूचना जारी होइछे सेपटे लघुचाप आनिब बड़ वर्षा झड़ बात्या नहीं सतर्क सूचना जारी कला पाणीपाग विभाग आउ सेपटे राज्यर विभिन्न स्थान में वज्रघात 8 जन को मृत्यु 7 जन गुरुतर राज्यर विभिन्न स्थान में वज्रघात 8 जन मृत्यु होता बेले 7 जन गुरुतर आहत होती बस्ता ब्लॉक रे वज्रपात 4 जन मृत्यु घटिता बेले 4 जन गुरुतर होती बेलगाँ पणसपड़ा और पत्रझड़ा गाँवर किछि लोक बिलरे काम करुता बेले वज्रपात होइतिला सेहीपरि भद्रक जिलार चांदबाली अंचल में अघटन बिलरे काम करुता बेले वज्राघात प्राण हराइछंती खेरगाँ गाँवर प्रताप माझी